अस्सलाम हजरत मखदूम साबिर अस्सलाम। अस्सलाम ए हजरत मखदूम साबिर अस्सलाम। अस्सलाम वालिए कलियर शहे आली मकाम। सद सलाम चिश्तियानो, शुक्रिया। सद सलाम आशिका, रोज शब बादा बरूहे पाक तो हर दम मुदाम। तो प्यारे साबिर की अज़मत पे लाखों सलाम। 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 प्यारे अली अहमद साबिर, प्यारे साबिर के लाल। प्यारे बाबा फरीद के लाल। प्यारे साबिर की अज़मत पे लाखों सलाम। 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 उनकी शाने विलायत पे लाखों सलाम। उनकी शाने विलायत पे लाखों सलाम। उनकी शाने विलायत पे लाखों सलाम। हाँ, उनकी शान विलायत उनकी शान। अली अहमद साबिर उनकी शान। औलाद है दर उनकी शान। वलायत पे लाखों सलाम। उनकी प्यारे साबिर की अजमत पे लाखों सलाम। उनकी शाने विलायत पे लाखों सलाम। एक एक शेर सुनते जाइए। मैं तवज्जो चाहता हूं एक एक शख्स की। कैसे? रह के लंगर पे खाया न 12 बरस। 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 उनकी सबरो कनाअत पे लाखों सलाम। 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 रह के लंगर पे खाया ना 12 बरस। उनकी सबरो कनात पे लाखों सलाम। ऐ मोमिनो सुनो अगला शेर। या मेरे साबिर पिया शादी होने पे बीवी
को चाहा नहीं। शादी होने पे बीवी को चाहा नहीं। शादी होने पे बीवी को चाहा नहीं। शादी होने पे बीवी को चाहा नहीं। शादी होने पे बीवी को चाहा नहीं। शादी होने पे बीवी को चाहा नहीं। शादी होने पे बीवी को चाहा नहीं। रब से ऐसी मोहब्बत पे लाखों सलाम। रब से ऐसी बहुत शुक्रिया। लाखों सलाम। रब से ऐसी मोहब्बत पे लाखों सलाम। रब से ऐसी मोहब्बत। रब से ऐसी मोहब्बत। रब से अली अहमद साबिर। रब से ऐसी मोहब्बत पे लाखों सलाम। ये देखिए 500 रुपए का नजराना एक मेरे भाई सामने जो है उनकी जानिब से मिला। बाकी लोगों ने भी मुझे शेर पर बहुत नवाजा। आप सभी का लामहदूद शुक्रिया। दोबारा पढ़ रहा हूं इस शेर को। शादी होने पे बीवी को चाहा नहीं। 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 रब से ऐसी मोहब्बत पे लाखों सलाम। रब से ऐसी मोहब्बत पे लाखों सलाम। ऐसी मोहब्बत पे लाखों सलाम। रब से ऐसी मोहब्बत पे लाखों सलाम। ऐ मोमिनो, ये भी मेरे साबिर पिया की बहुत मशहूर करामत है। क्या आपके एक इशारे पे मस्जिद झुकी। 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 ऐसी शाने करामत पे लाखों सलाम। ऐसी शाने करामत पे लाखों सलाम। ऐसी शाने ओ मोरे साबिर। ऐसी शाने अली अहमद साबिर। ऐसी शाने गंज शकर के लाल। ऐसी बाबा शाने फरीद के लाल। ऐसी शाने करामत पे लाखों सलाम। ऐसी शाने करामत पे लाखों सलाम। आपके एक इशारे पे मस्जिद झुकी और जितने भी बदअकीदा थे वो उसमें दब कर मर गए। ये बड़ा मशहूर मेरे साबिर पिया का वाकया जो मैंने दास्तान मखदूम साबिर कलियरी पढ़ा है, बहुत ही मकबूल है। उसमें भी ये जिक्र किया है मैंने। लेकिन अब सुनिए अगला शेर। हाँ, क्या बात है। शाखे गूलर, जरा गौर करो है मोमिनो। शाखे गूलर को पकड़े रहे 12 साल। शाखे गूलर को पकड़े रहे 12 साल। गूलर को पकड़े रहे 12 साल। शाखे गूलर को पकड़े रहे 12 साल। शाखे गूलर को पकड़े रहे 12 साल।
कूलर को पकड़े रहे 12 साल, आपकी आला हिम्मत पे लाखों सलाम। आपकी आला हिम्मत पे लाखों सलाम। आपकी आला हिम्मत पे लाखों सलाम। आपकी आला हिम्मत सुभान अल्लाह, लाखों क्या बात है। सलाम। आपकी आला आला हिम्मत को, आपकी आला हिम्मत पे लाखों सलाम। आपकी अली अहमद जाबिर, आपकी आला के लाल, आपकी आला हैदर, आपकी आला हिम्मत को लाखों सलाम। आपकी आपकी आला हिम्मत पे लाखों सलाम। आप आखिरी शेर, इस सलाम का आखिरी शेर है। कैसे? और ये करामत बड़ी मशहूर करामत, वो ये कि आपने अपने जनाजे की नमाज खुद आकर पढ़ाई। बड़ी मशहूर करामत मैं पेश कर रहा हूं। कैसे? अपनी मैयत की खुद ही पढ़ाई नमाज, अपनी मैयत की खुद ही पढ़ाई नमाज। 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 इस अनोखी करामत पे लाखों सलाम। इस अनोखी करामत पे लाखों सलाम। इस अनोखी बहुत बहुत शुक्रिया। पे ये फिर 500 रुपए तकरीबन आपकी जानिब से मिले। बहुत बहुत शुक्रिया। इस अनोखी करामत पे लाखों सलाम। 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 दो शेर मुझे और याद आ रहे हैं सलाम के, वो भी मैं पढ़े देता हूँ। खैर अच्छा सुन रहे हैं आप लोग, सुभान अल्लाह। और यूट्यूबर्स हमारे भाई जितने रिकॉर्ड कर रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि पूरा सलाम पढ़ूं। दो शेर और हैं, वो भी सुन लीजिए। कैसे? बीवी को एक नजर से फना कर दिया, बीवी को एक नजर से फना कर दिया। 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 उस जलाले विलायत पे लाखों सलाम। उस जलाले विलायत पे लाखों सलाम। उस जलाले जलाले विलायत। उस जलाले विलायत। उस जलाले विलायत पे लाखों सलाम। उस जलाले विलायत पे लाखों सलाम। एक नजर डाल दी तो, एक नजर डाल दी तो जमी कांप उठी। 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 एक नजर डाल दी तो
नजर डालती तो जमी कांप उठी, उस बसीरत की कुव्वत पे लाखों सलाम, उस बसीरत की कुव्वत लाखों सलाम उस बसीरत की कुव्वत पे लाखों सलाम उस बसीरत की कुव्वत पे लाखों सलाम उस बसीरत की कुव्वत पे लाखों सलाम। देखिए साहब, मक्ता यानी जिस शायर ने जो कलाम लिखा उसका नाम जिस शेर में आता है उसको मक्ता कहते हैं, और जो पहला शेर होता है उसको मतला कहते हैं। तो प्यारे साबिर की अजमत पे लाखों सलाम, उनकी शाने विलायत पे लाखों सलाम। ये सलाम का मतला था, लेकिन अब मक्ते में क्या कह रहे हैं हाजी शौक वजीर गजवी, मुलाजा फरमाए कैसे। शौक ना चीज को अपना वासिफ किया, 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 उनकी नजरे इनायत पे लाखों सलाम, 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 उनकी नजरे इनायत पे लाखों सलाम। प्यारे साबिर की अजमत पे लाखों सलाम, प्यारे साबिर की अजमत पे लाखों सलाम, ओ उनकी शाने विलायत पे लाखों सलाम, उनकी शाने विलायत पे लाखों सलाम। प्यारे साबिर की अजमत पे लाखों सलाम, प्यारे साबिर की अजमत पे लाखों सलाम। सलाम।